श्याम जी की वो भोजन माई है। अब ग्राम की तो बतौना कौन सा गाँव सोगना नाम सोगना हाथरस के पास नंद की तरफ से ये मुद्रा आई है। परमात्मा से आराधना करेंगे। ऐसा ही नहीं भैया, वो पत्नी बोली झुमका की बात कही तो वो पति बोला कौन तेरा झुमका भैया की तरफ से 51 रुपए का पुरस्कार आया है। और जो सुबह का भोजन है हमारे पूरे मंडल को बस से बन जाए। ठीक है, चलो खाता खुले को धन्यवाद है बड़ौली तुम्हारे लिए।
बहुत सुंदर।